Okay, see, what is coordination? Coordination between different functions and all the level of employment. All the levels of employment, they are saying that there are three levels of management. So in all the levels, this coordination is required. Top level pe bhi chahiye, middle level pe bhi chahiye, and lower level pe bhi coordination chahiye. Okay, so management seeks to achieve the coordination through different functions of management. Different functions of management we have already studied that it seeks the coordination in planning, organizing, staffing, directing, and controlling. You will see. Okay, बाकी के फोर यू हैव ऑलरेडी स्टडीड कि प्लानिंग में कैसे जब हम लोग प्लान करते हैं जो टॉप लेवल है उनमें कोऑर्डिनेशन होना चाहिए कि जो वो गोल्स अचीव करना चाहते हैं उसके ऊपर ही सारी प्लानिंग हो, उनके बीच में कोऑर्डिनेशन होना चाहिए. ओके, नेक्स्ट जो है हम लोग का दूसरा फंक्शन था ऑर्गेनाइजिंग. ऑर्गेनाइजिंग जब व्हेन वी आर ऑर्गेनाइजिंग द डिफरेंट एक्टिविटीज, वी आर ऑर्गेनाइजिंग द एम्प्लॉइज, उस टाइम पे भी कोऑर्डिनेशन इज मस्ट. If one employee is saying that he will not work there or here in this department or he will not perform that activity, what will happen? Ultimately, it will harm the goal of the organization. So coordination is between the different functions, that is planning, organizing, staffing, and directing at all the levels of the employee, that is top level, middle level, and lower level. It is the integration of different activities which is essential for the smooth flow. For example, if there is a mutual discussion between the employees, there is a exchange of ideas between the employees, and number of personnel to be appointed under such department. These are the integration of different activities. जितने भी हम लोग ने functions पढ़े उसमें जो अलग अलग activity हो रही है उन सब का integration है. Okay, next it establishes harmony among all the activities. It develops the belongingness among all the activities. भले ही वो चाहे planning हो, भले ही वो चाहे last controlling हो. Okay, सब में coordination is important. In an organization, a number of persons are working together to achieve a common goal. Why they need the coordination? Because they have to achieve their common goal. Which is the common goal? The goal of the organization, that they have to earn the profit. They have to work hard for their organization. Their work is closely linked with each other. How? Because ek भले ही वो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है, भले ही वो सेल्स डिपार्टमेंट के अंदर काम करता है एम्प्लॉय, लेकिन दोनों का जो गोल है वो तो सेम ही है. दोनों का गोल एक ही है. ऑर्गेनाइजेशन के जो गोल्स होंगे, प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स होंगे या नॉन प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स होंगे, दोनों का ही काम जो है एक दूसरे के साथ लिंक किया हुआ है. Therefore, it is necessary to bring together the group efforts. We have to bring together all the group efforts. Group कौन सा? जितने भी levels हैं employees के, जितने भी different functions हैं, उन सब में जो है हम लोग को necessary है. It is necessary to bring the group efforts in them and harmonize with them carefully. So coordination is nothing but the integration. Integration, all the activities are integrated, all the activities are added up together. There should be the synchronization of efforts. अगर मैं production department को कुछ काम दे रही हूँ तो उसका production department अपना काम जब करेगा, उसके बाद ही जब goods बनेंगे, उसके बाद ही sell होगा, उसके बाद ही price अच्छे से decide होगी, उसके बाद ही सब होगा. ठीक है, सो इट इज द सिंक्रोनाइजेशन ऑफ द एफर्ट्स ऑफ अ ग्रुप, एफर्ट्स ऑफ द ग्रुप ऑफ प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, सेल्स डिपार्टमेंट एंड मेनी अदर डिपार्टमेंट्स दैट आर देयर इन द ऑर्गेनाइजेशन, सो एज टू प्रोवाइड द यूनिटी ऑफ एक्शन फॉर द ऑर्गेनाइजेशन गोल्स. ये यूनिटी ऑफ एक्शन जो है, एक यूनिटी बना के हम लोग को ऑर्गेनाइजेशन में काम करना है. भले ही चाहे वो अलग अलग डिपार्टमेंट्स क्यों ना हो, भले ही चाहे वो लेवल्स क्यों ना हो, लेवल वन टॉप लेवल, लेवल टू मिडिल लेवल, इन सबके बीच में भी होना चाहिए. It is the hidden force which binds all the other functions of management. It is a hidden force. Hidden force, why? Because coordination is orderly arrangement of the group. Okay, जो provide करता है unity of action. ठीक है, एक orderly arrange करता है सब चीजों को. Okay, planning के बाद organizing होना चाहिए, organizing के बाद ये चीज होना चाहिए. तो उसमें अगर हम लोग coordination रख रहे हैं, अगर हम लोग ने planning के time पे coordinate किया था, तो बाकी जो functions होंगे उसमें भी हम लोग coordinate अच्छे से कर पाएंगे. अगर starting level पे ही नहीं आए coordination, so what will happen? It will ultimately break the goals of the organization. So it is the hidden force. ये एक hidden force है जो bind करेगी all the other functions of management. Okay, it will work as the thread.
लाइक एक थ्रेड जो होगा वो सारे फंक्शंस पे से जा रहा है, तो कोऑर्डिनेशन जो है वो सब में से जा रहा है. कोऑर्डिनेशन हर एक लेवल पे होना चाहिए, हर एक फंक्शन पे होना चाहिए. ओके okay? Next is definition. Coordination is process whereby an executive develops an orderly pattern. I told you that there is an orderly pattern of the group efforts. Kiske beech mein group efforts hai? Among the subordinates, among the head and the subordinates, among the superior and the subordinates, secures the unity of action. They are keeping their unity. They are performing their under the unity to achieve the goals of the organization. I told you that it is in the pursuit of the common purpose. Unka jo common purpose hai, common goal hai, uske liye wo kaam karte hain. Henry Floyd has also given the definition. To coordinate is to harmonize all the activities. We have to harmonize jitni bhi activities hain. Okay, unme harmonize karna hai. How? For example, agar main planning level pe bolu, तो प्लानिंग लेवल पे जो होगा वो, अगर फॉर एग्जांपल हम लोग को कोऑर्डिनेशन रखना है कि प्लान करना है कि बजट कितना होगा हमारे ऑर्गेनाइजेशन का, तो प्लानिंग पे एक प्लानिंग लेवल पे जो है हम लोग डिसाइड कर रहे हैं बजट. कैसे डिसाइड कर रहे हैं? विद द हेल्प ऑफ कोऑर्डिनेशन. सब लोग एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट कर रहे हैं. अगर मैं बोलूँ कि स्टाफिंग है, तो स्टाफिंग के टाइम पे मैनेजमेंट जो है वो अच्छे से राइट पर्सन एट द राइट जॉब कर रहा है. किसके वजह से? बिकॉज ऑल द अदर्स एम्प्लॉय एंड द सबऑर्डिनेट्स आर कोऑर्डिनेटिंग विद ईच अदर. So in this way, it is to coordinate or to harmonize all the activities of the concern to facilitate. It will help to work and success of the organization, to bring success in the organization. Mooney and Rayleigh. Coordination is the orderly arrangement of group efforts. It is the orderly arrangement of group efforts. See here. पैटर्न लिखा है यहाँ पे, अरेंजमेंट लिखा है, लेकिन ये ग्रुप एफर्ट्स ही है. टू प्रोवाइड द यूनिटी ऑफ एक्शन, अगेन यूनिटी ऑफ एक्शन इज अगेन एंड अगेन इट इज रिपीटेड, बिकॉज कोऑर्डिनेशन जो है वो यूनिटी लाएगा और उसी से हम लोग जो है वो कॉमन गोल्स जो है ना अचीव कर पाएंगे. ओके, हेल्पिंग ईच अदर. ओके, सो वन पर्सन, इफ द वन पर्सन इज नॉट एबल टू डू द वर्क, अदर पर्सन हेल्प्स दैट पर्सन. And organization goals are achieved. So in this way, it will encourage the team spirit. There is a coordination between individuals, departments, employer, employees. Okay, जिनका role, उनका role and responsibility को fulfill करने के लिए. So it encourages the team spirit. Next, it gives the proper direction. Okay, it gives proper direction towards the goal of the organization. इनका जो direction है वो किसके तरफ होना चाहिए? जो भी organization का goal है ना उसके तरफ होना चाहिए. Okay, so all the departmental activities have given the direction of achieving the goals of the organization. Next is facilitates motivation. How it is going to motivate the employee? Because see, अगर एम्प्लॉय, इफ एम्प्लॉय इज टेकिंग द इनिशिएटिव इन द ऑर्गेनाइजेशन, सो अगर एक एम्प्लॉय इनिशिएटिव ले रहा है, दूसरे उस इनिशिएटिव को हेल्प कर रहे हैं आगे बढ़ाने के लिए, एंड ऑल्सो द ऑर्गेनाइजेशन इज प्रोवाइडिंग द जॉब सिक्योरिटी, हायर इनकम, प्रोमोशन एंड इंसेंटिव टू द ऑर्गेनाइजेशन, सो ये जो है ना कोऑर्डिनेशन और लेवल पे बढ़ जाएगा. सो इट विल इंक्रीज द मोटिवेशन अमॉन्ग द एम्प्लॉयज. Optimum utilization of resources, again and again in every importance it is there that there should not be wastage of the any of the resources, whether it is material, whether it is machine, whether it is human resources, there should not be the wastage of resources. तो उस चीज को minimize करने के लिए ना coordination बहुत जरूरी है. ठीक है, अगर production department has certain difficulty, तो अगर दूसरा कोई डिपार्टमेंट उसको हेल्प करेगा तो जितना वेस्टेज होना था उससे कम थोड़ा वेस्टेज हो सकता है. सो इन दिस वे देयर शुड बी ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज. अचीव ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स. ठीक है, अचीव करना है ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स. ऑल द रिलेशंस बिटवीन द लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट, जितने भी लेवल्स हैं, जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं, वो सब एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट करेंगे. ठीक है, सब एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट करेंगे टू अचीव द organizational objectives. Okay, improve relation. How they are going to improve the relation? Yes, अब जो different departments हैं, ठीक है, यहाँ पे मैंने production ले लिया, अभी sales ले लिया, एक IT department ले लिया, ठीक है, एक IT department ले लिया, एक security का department ले लिया, एक finance का department ले लिया, इतने सारे जो
डिपार्टमेंट्स हैं ऑर्गेनाइजेशन में, आप लोगों को नहीं लगता कि इन सब में कोऑर्डिनेशन होगा तभी ऑर्गेनाइजेशन आगे चल पाएगी? हाँ, अगर इन सब में से एक में भी कोऑर्डिनेशन नहीं है तो ऑर्गेनाइजेशन विल कोलैप्स. ओके, सो इम्प्रूव द रिलेशन, कोऑर्डिनेशन विल इम्प्रूव द रिलेशनशिप बिटवीन द डिफरेंट डिपार्टमेंट्स, वेदर इट इज प्रोडक्शन सेल्स. सो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट इज डिपेंडेंट ऑन द सेल्स, एंड सेल्स डिपार्टमेंट जो है वो ऐसे आगे किसी और पे डिपेंडेंट हो सकता है. ओके, यस, सो इन दिस वे इट विल इम्प्रूव द रिलेशनशिप बिटवीन ऑल द अदर डिपार्टमेंट्स, लीड्स टू द हायर एफिशिएंसी. हायर एफिशिएंसी कैसे? अब एक पर्सन पूरा अचीव, एक पर्सन आगे बढ़ने का ट्राई कर रहा है, उसको सेकंड पर्सन हेल्प कर रहा है, ऐसे थर्ड पर्सन जो होगा, ठीक है, सब अपना अपना काम अच्छे से कर रहे हैं, तो इट विल लीड टू द हायर एफिशिएंसी इन द ऑर्गेनाइजेशन. हायर एफिशिएंसी, हायर प्रोडक्टिविटी, हायर प्रॉफिटेबिलिटी. अगर ये लोग अच्छे से काम करेंगे तो ऑब्वियसली ऑर्गेनाइजेशन का जो प्रॉफिट है वो भी अच्छे से होगा. इम्प्रूव गुडविल, अगर यहाँ पे अच्छे से सब काम कर रहे हैं, अच्छा सा प्रॉफिट आ रहा है, सो अल्टीमेटली इट विल इम्प्रूव द गुडविल ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. व्हाट इज द गुडविल? रेप्यूटेशन. जो रेप्यूटेशन है ऑर्गेनाइजेशन की वो भी अच्छे से ऊपर जा रही है, रेप्यूटेशन बढ़ रही है, कंपनी का नाम हो रहा है. व्हाई? बिकॉज द एम्प्लॉयज आर वर्किंग हार्ड, बिकॉज द एम्प्लॉयज आर डेडिकेटिंग देमसेल्व्स टुवर्ड्स द गोल ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. यूनिटी ऑफ डायरेक्शन, देयर इज unity of direction. All the departments jo hain are working towards each other, are working, helping towards each other. So it is the unity of direction. Specialization, jo bhi experts hain departments ke, okay, these experts are giving the specialized knowledge to all the other employees. ठीक है, वो अपना काम सिखा रहे हैं, ठीक है, वो लोग सिखा रहे हैं कि कैसे आपको, आप लोग best काम कर सकते हो. So in this way, if the head is coordinating with the other subordinates, so what will happen? There will be specialization in the organization. Sab apna kaam best tarike se karenge. Okay? In this way, the coordination is important in the organization. Okay? Controlling function is required in all the types of organization, whether it is profit related or whether it is not profit related. Okay? Jo profit related nahi hoga, uska kaam kya hoga? Service dena. Theek hai? So, controlling function is required at all the type of organizations. Okay, it is it makes sure that the actions of the employees are directed towards the working towards the goal of the organization, and it is performed by how we have planned. Okay, jaisa humne plan kiya hai waisa hua hai ki nahi hua hai. So controlling function is that. Okay, it is performed at all the levels, that is top, middle and lower level of management. ये सारे लेवल्स पे होता है. कंट्रोलिंग इज इंडिस्पेंसिबल फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट, इट इज अनसेपरेटेड. इसको हम लोग सेपरेट नहीं कर सकते अपने मैनेजमेंट फंक्शन से. व्हाई? बिकॉज कंट्रोलिंग इज द मेन. हम लोग को कहाँ से पता चलेगा हम लोग ने जो प्लान किया था वो अचीव हुआ है कि नहीं हुआ है? हाउ वी विल गेट टू नो दैट इफ आई हैव प्लान्ड दिस आउटपुट, डिड आई गेट दैट मच आउटपुट? नहीं, तो मुझे वो पता कहाँ से चलेगा? कंट्रोलिंग से ही पता चलेगा. सो इट इज द इंडिस्पेंसिबल फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट. द इफेक्टिवनेस ऑफ द प्लानिंग फंक्शन कैन बी डिटरमाइंड, जो हम लोग ने प्लानिंग किया था उसका इफेक्टिवनेस. ओके, द प्लानिंग फंक्शन जो हमने किया था उसका इफेक्टिवनेस, कितना वो इफेक्टिव हुआ है वो हम लोग को किससे पता चलेगा? कंट्रोलिंग फंक्शन से पता चलेगा. कंट्रोलिंग जो है वो मेन है. ओके, किसके लिए? प्लानिंग फंक्शन के लिए. प्लानिंग आर द मेजर पार्ट ऑफ द मैनेजमेंट साइकिल, चाहे वो प्लानिंग हो या कंट्रोलिंग हो, दोनों ही मेजर पार्ट है मैनेजमेंट साइकिल के. ओके, बट कंट्रोलिंग इज द फंक्शन ऑफ कंपेयरिंग द एक्चुअल परफॉर्मेंस विद द प्री डिटरमाइंड स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस. वी आर सीइंग दैट जो हम लोग ने प्री डिटरमाइंड स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस देखा था, दैट मींस जब हम लोग ने प्लान कर रहे थे, ठीक है, मैंने प्लानिंग के टाइम पे लिखा था, ठीक है, मैंने जब प्लान किया था ना तब मैंने सोचा था कि जब मेरे ऑर्गेनाइजेशन में ना इतने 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 रुपीस का सेल्स होना चाहिए, ठीक है. अब एट द एंड जो है मैं देख रही हूँ एक्चुअली में उतना सेल्स हुआ क्या. इफ नहीं तो देर इज अ डेविएशन, ठीक है, इट मेजर्स द डेविएशन. मतलब मैंने समझो फॉर एग्जांपल मैंने सोचा था कि इस इन दिस ईयर आई विल सेल 15 लाख प्रोडक्ट, ठीक है, 15 लाख जो है मैं सेल करूंगी. एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ पे 15 लाख सेल करूंगी, लेकिन इस 15 लाख के बदले मेरा जो है सिर्फ 10 लाख का ही सेल हुआ. सो व्हाट विल हैपन? ये जो 5 लाख है ना, जो 5 लाख
का सेल नहीं हुआ, सो दैट इज द डेविएशन. ठीक है, इफ एनी आइडेंटिफाइज, अगर डेविएशन है, इतना नहीं हुआ है, तो उसका कॉजेस क्या है, वॉट आर द कॉजेस, वॉट आर द रीजंस बिहाइंड दैट, एंड सजेस्ट द करेक्टिव मेजर्स. अभी हम लोग को रीजन पता चल गया दैट दिस इज द रीजन व्हाई आई हैव नॉट गेट सच अमाउंट ऑफ सेल्स. ठीक है, अब मैं उसको करेक्ट करने के लिए ना कुछ मेजर्स यूज करूंगी. हाउ आई एम गोइंग टू करेक्ट दैट, हाउ विच मेजर्स आई एम गोइंग टू अप्लाई दैट सो दैट आई कैन गेट द आउटपुट, स्टैंडर्ड आउटपुट, प्री डिटरमाइंड स्टैंडर्ड आउटपुट. ओके, द प्रोसेस ऑफ कंट्रोलिंग हेल्प्स इन फॉर्मुलेशन ऑफ फ्यूचर प्लान्स ऑल्सो. अगर मुझसे इस साल ऐसा हुआ है कुछ, तो अगले साल इन द फ्यूचर दैट शुड नॉट गेट रिपीटेड, तो उसके लिए मैं फ्यूचर प्लान्स भी करूंगी. ओके, कंट्रोलिंग इज द गिविंग इंस्ट्रक्शंस टू द एम्प्लॉइज दैट मेक श्योर्स दैट दीज इंस्ट्रक्शंस विच आर बीइंग गिवन एट द प्लानिंग डेवलपमेंट शुड बी फॉलोड थ्रू आउटली एंड अचीव एंड गेट द डिजायर्ड आउटपुट. ओके, इट इज कंट्रोलिंग इज द मैन इन द कंट्रोलिंग फंक्शन मैनेजमेंट जो है वो रिस्पॉन्सिबल होती है फॉर डिसाइडिंग द प्री डिटरमाइंड स्टैंडर्ड. पहले से ही जो डिटरमाइन किया है उसमें हम लोग ने जितना परफॉर्म किया है ना उसको कैसे वो ठीक करेगी. ओके, इट विल मेजर द डेविएशन एंड व्हाट आर द रीजंस फॉर दैट डेविएशन. इन दिस प्रोसेस वी हैव फर्स्ट स्टैंडर्ड्स. ओके, हम लोग ने पहले से ही कुछ स्टैंडर्ड्स बना के रखे थे. वी हैव सेट द लेवल. ओके, इस लेवल को हम लोग ने ऑलरेडी सेट करके रखा है. मेजरमेंट ऑफ परफॉर्मेंस, वी आर मेजरिंग व्हाट वी हैव डन. ओके, हम लोग ने पूरे साल जितना भी कुछ काम किया उसको हम लोग क्या कर रहे हैं, मेजर कर रहे हैं. वी आर मेजरिंग द परफॉर्मेंस. ओके, हम लोग ने मेजर कर लिया, अब उसको हम लोग कंपेयर करेंगे. ठीक है, किससे कंपेयर करेंगे, जो हम लोग ने स्टैंडर्ड किया था ना, स्टैंडर्ड बना के रखा था, उसमें हम लोग कंपेयर करेंगे. वी विल कंपेयर दिस परफॉर्मेंस विद द स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस. ओके, इफ देयर इज एनी डेविएशन वी विल फाइंड दैट डेविएशन. ओके, we will find that deviation and we will analyze why this deviation has been there. Okay, we will find the reasons behind this deviation and we will find the corrective action. We will find the measures to correct that deviation. Okay, hum log measures lagayenge ki kaise hum log usko correct kar sakte hain. So this is the process of controlling where we will first set the standards and throughout the year we have worked. Okay, so that performance will be measured and after this measuring of the performance we will compare this performance, that is actual work done and the standard performance. Okay, in dono ko compare karenge and we will find if there is any deviation. If there is any deviation we will find the root causes of that deviation and again we will solve that root causes by finding the correct measures. Okay, by applying the correct measures to it. That managerial control implies the measurement of accomplishment. We have accomplished something in during the year. Okay, that we will that we will control, we will measure with against the standard. जो हम लोग ने already standard करके रखा था वही, जो हम लोग ने process कराना process read किया, that is same in this definition. We are measuring the accomplishment against the standard. We are measuring what we have accomplished throughout the year against what we have decided in the first month of the year, and we will correct if there is any deviation to assure that we have achieved the goals of the organization according to the plan. We have already done the planning. Uske hisab se hum log ko hamara objectives achieve kaise karna hai, we will just measure that. Okay, next is Dale Henning. Control is the process of bringing about conformity. We are conforming that our performance is with the planned action. Jitna humne plan kiya tha, okay, uske hisab se hai कि नहीं है. मैंने सोचा था मेरा ऑर्गेनाइजेशन इस लेवल तक जाएगा. ठीक है, एक 15 लाख का जो सेल किया था ना उस लेवल तक जाएगा, लेकिन मेरा तो उसमें गया ही नहीं. सो इतना गया, तो उसको कंफर्म करना है कि हम लोग इतना गैप जो है वो कैसे फिल कर सकते हैं. ठीक है, उसको हम लोग कैसे हम लोग डेविएशन को करेक्ट कर सकते हैं. ठीक है, सो इट इज अबाउट द कंफर्मिटी ऑफ परफॉर्मेंस विद द प्लान्ड एक्शन. Philip Kotler, control is the process of taking the steps. Okay, we are taking the steps to bring the actual results. जो हम लोग का actual result है, ये वाला actual result है, and desired results. हम लोग ने ये desire किया था, ठीक है? This is the actual result and this is the desired result. Okay, हम लोग ने सोचा इतना था, लेकिन हुआ नहीं. तो हम लोग इसको और कितना ऊपर ला सकते हैं, ठीक है? इसको कितना ऊपर ला सकते हैं? That we are deciding and we are taking steps towards it.
to bring the actual and desired result closer together. We have to bring them close. थोड़ा ही difference होना चाहिए, जितना ज़्यादा difference नहीं होना चाहिए जो हमारा दोनों results हैं उसमें. Okay? So this is all about the definitions of the होगा नहीं होगा. So that I am fulfilling. Okay? Making the efficient utilization of resources. There should not be wastage of the material in the organization. Employees को उस ऐसे वे में काम करना है कि वो लोग अच्छे से अपना गोल अचीव कर सके. नेक्स्ट इज एक्यूरेसी ऑफ स्टैंडर्ड्स. ओके, एफिशिएंट कंट्रोल सिस्टम विल हेल्प द मैनेजमेंट टू जज द एक्यूरेसी ऑफ स्टैंडर्ड. ओके, इट इज फ्लेक्सिबल टू द सर्टेन एक्सटेंट दैट दीज कुछ सर्कमस्टेंसेस में हम लोग समझ सकते हैं कि इस वजह से शायद नहीं हुआ, लेकिन अगर कुछ हुआ ही नहीं है फिर भी हम लोग का आउटपुट कम है तो उसको एक्यूरेटली मेजर करना है और उस पे हम लोग को उस मार्क तक आना है. ओके, नेक्स्ट इज मोटिवेटिंग द एम्प्लॉयज. वी आर मोटिवेटिंग एम्प्लॉयज टू डू द वर्क. ओके, हम लोग सैलरी देके, इंसेंटिव्स देके हम लोग मोटिवेट कर रहे हैं एम्प्लॉयज को टू डू द वर्क. देन एंश्योरिंग द ऑर्डर एंड डिसिप्लिन. द मैनेजमेंट इज सुपरवाइजिंग द वर्क ऑफ द एम्प्लॉयज एंड इट विल ultimately increase the productivity and efficiency of the employees to such the maximum extent pe. To isse kya hoga, order aur discipline ek aa jayega management mein, organization mein, and ultimately goals of the organization will get achieved. It will facilitate the coordination. Jab hum log function kar rahe the tab usme bhi yahi tha ki sare functions of management jo hain usme koi ye help karta hai coordination. So controlling mein bhi yahi hai cheez. Psychological pressure. So now what is psychological pressure? See, if the employee of the organization knows ki uska jo kaam hai wo recheck hone wala hai, the management is going to check how he has performed. So what will he do? He will work at the utmost capacity. Uska jo capacity hoga usme se wo zyada kaam karega aur dikhayega management ko. So this psychological pressure will ultimately affect the motivate the employee and increase the productivity. Ensures the organizational efficiency and effectiveness. Hum log ko organization mein efficiency bhi aayegi and effectiveness bhi rahega. Builds a good corporate image. Corporate image goodwill jo hai wo bana rahega organization mein. It acts as a guide. Act as a guide. How it will act as a guide? Hum log ko ek guide milega ki hum log ko ye road pe jana hai aur is level tak pahunchna hai. ठीक है, इस लेवल तक पहुंचना है तो ये गाइड है कि कैसे भी करके उस गोल्स को यहाँ तक पहुंचाना ही है. ठीक है, सो इट विल एक्ट एज अ गाइड दैट कंट्रोलिंग फंक्शन विल प्रोवाइड द सेट ऑफ स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस एंड मैनेजर्स विल कंपेयर दैट परफॉर्मेंस विद द स्टैंडर्ड. ओके, सो दिस स्टैंडर्ड विल हेल्प अस टू अचीव द डिजायर्ड रिजल्ट्स. सो दिस इज द इंपॉर्टेंस ऑफ कंट्रोलिंग, व्हाई कंट्रोलिंग इज नेसेसरी इन द ऑर्गेनाइजेशन.